Remember we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables. नमस्कार मु डॉक्टर रश्मि रंजन दास दास होमिओपैथी सेंटर को पुणी एक नुआ भिडियो आपन बहुत बहुत स्वागत। आम ये भिडियो माध्यम रे छोट पिला मानकर ए वर्षा दिनिया ठंडा ज्वर और काश विषय जानिबा। तो भिडियो रे आगु देखंतु। प्रथम छोट पिला मानकर रेनी सीजन आसी थाए एतर वेदर बहुत खराब हो जाता है। वायुमंडल जो जलीय अंश मॉलिक्यूल माने भासी बुली थांती जोटा कि निश्वास साधरे से माने नियंती एवं से मानको ठंडा छिंक नाकरू पतला पानी साधारणतः होता है। देह हल्का हल्का बिंदी थाए। ये सब ठंडा सहित आपणकर जदि काश होता है एवं ज्वर उभय पाई मु मेडिसिन बताऊँगी और बहुत इफेक्टेबल मेडिसिन और तुरंत आपन को काम करता है। जदि आपणकर छोट पिला अच्छे तो आपणकर ये वीडियो देखिले तो पाख होमिओपैथी शॉप को जातु, ये मेडिसिन आनतु और तुरंत दिंतु। बहुत इफेक्टेबल और जल्दी ठंडा आपणकर कमिज और ज्वर और काश कम। बहुत पिला मानकु दवा माने ए सीजन में मुझे देती बहुत इफेक्टेबल भी होती। बारंबार जो पिला मानकु ठंडा हुए भी यूज करेंगे। देखो मो पाखे नेट्रोम्यूर 30 पोटेंसी प्रथम मेडिसिन नेट्रोम्यूर 30 पोटेंसी जोटा कि मो पाखे WSI कंपनी आसी था 100 ml अच्छी मो पाखे जोटा नेट्रोम्यूर देखी नियंतु। ये जो मेडिसिन जदि आपणकर पिला 1 मासरू 12 मास जाए होता है तो आप 1 टोपा दिन को 3 थर यूज करूँ। 1 टोपा नेट्रोम्यूर 30 1 टोपा दिन को 3 थर यूज करूँ। टिके चामचे क्षीर माँ क्षीर सहित यूज करूँ। द्वितीय मेडिसिन रॉक्सटॉक्स 30 जोटा कि रेनी सीजन मुख्य मेडिसिन और बहुत असरदार मेडिसिन नाकरू पतला पानी छिंक घोड़ाबिंदा बहुत इफेक्टेबल मेडिसिन रॉक्सटॉक्स 30 पोटेंसी। ये भी मो पाखे WSI कंपनी अच्छी 100 ml ही अच्छी। आपड़ रॉक्सटॉक्स 30 को 1 रू 12 मास पिला 1 टोपा दिन को 3 थर व्यवहार करूँ। जदि आपणकर पिला 1 वर्ष ऊर्ध्व हो जाए सेमती नेट्रोम्यूर 30 2 बुंदा चामचे पान में 3 थर रॉक्सटॉक्स 30 2 बुंदा चामचे पान में 3 थर यार व्यवधान आप 2 घंटा रखिए। यहाँ कमन ठंडा मेडिसिन बहुत इफेक्टेबल मेडिसिन और रेगुलर मेडिसिन रखुँ। जदि पिला वर्षा दिन में आपको काश होता है R9 जोटा कि आरबैग कंपनी आसी था ये काश बहुत इफेक्टेबल मेडिसिन। सेमती 1 मास रू 12 मास जाए पिला को आप 5 टोपा माँ क्षीर सहित 3 थर दिंतु। जदि 1 वर्ष ऊर्ध्व हो जाए 12 वर्ष जाए आप 10 टोपा दिन को 3 थर दिंतु। काश आप बहुत कम दिन में ही भल हो 2 रू 3 दिन मैक्सिमम 2 रू 3 दिन भर भल होता है। आर प्राइस आसी जाए 235 रुपीस 235 टंका। तो जदि पिला फीवर होता है पायरेक्स जोटा कि आलेन कंपनी आसी था यह बहुत इफेक्टेबल ज्वर पर होता है। मुझे साधारणतः पायरेक्स यूज करे आपड़ भी चाहिए आपड़ जेकोसी फीवर मेडिसिन यूज करेंगे। तो मुझे को खास कर दे था और बहुत भल भी इफेक्टेबल होता है। आधे देखो बहुत प्रकार मेडिसिन मिसाई जो प्रथम मेडिसिन हूँ बैक्टेरिया जोटा कि ज्वर पर बहुत इफेक्टेबल होता है। द्वितीय मेडिसिन हूँ यूपोटारियम पर। तृतीय मेडिसिन हूँ जेलेसियम। तापर चतुर्थ मेडिसिन सडन। 5 नंबर मेडिसिन हूँ ब्राउनिया। 6 नंबर मेडिसिन हूँ बेलाडोना। 7 नंबर मेडिसिन इचिनेसिया। तापर 8 नंबर मेडिसिन भेराइटम एल्बम। 9 नंबर फेरम्पस को मिसाई आप पायरेक्स प्रस्तुत कराई। ये सब मेडिसिन फीवर पर बहुत बहुत इफेक्टेबल मेडिसिन होता है। वह आपन को जदि पिला माने 1 मास रू 12 मास पिला होते आप 5 रू 6 बुंदा माँ क्षीर सहित दिन को 4 थर दे पारे। जदि 1 वर्ष ऊर्ध्व 12 वर्ष भितर आप 10 रू 12 बुंदा कि 8 रू 10 बुंदा आप चामचे पानी सहित दिन को 4 थर दे पारे। बहुत इफेक्टेबल पायरेक्स होता है। जदि पिला माननकु आपणकर एसब डिजीज देखाई थाए तो आपण तो पाख होमिओपैथी शॉप रू जान मेडिसिन यूज करंतु और आपणकर बहुत बढ़िया इफेक्टेबल असर दब। तो ये सीजन में पिला मानकु हुशियार रखंतु कारण घर मॉलिक्यूल माने भासी थाए पिला निश्वास भी आप जलीय अंश जाए था जोटा कि ठंडा हो जाए। जदि वीडियोटी आपको भल लगे चैनल को निश्चित रूप से सब्सक्राइब करूँ लाइक करूँ और शेयर करूँ जोटा कि आपणकर कौन पाख पिला भी आप देखुं मेडिसिन आनिक दिंतु बहुत इफेक्टेबल होता है। जदि वीडियोटी आप भल खाई मेडिसिन भल है तो मतलब व्हाट्सएप नंबर निश्चित रूप से मत जनातु। जय श्री राम।